गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार परीक्षा सर्किल में। जैसा कि आपको सब पता है, सुबह 9 बजे सुबह सवेरे सेगमेंट लेके आता हूं, जिसमें मैं शिक्षा से बड़ी सभी खबरों को बताने की कोशिश करता हूं, समझाने की कोशिश करता हूं, लेके आता हूं जो पेपर्स में या कहीं भी न्यूज़ निकल के आती है, ऑथेंटिक न्यूज़ होती है। तो आज उसी सेगमेंट को लेके आया हूं और इसमें आप देखेंगे यूपी SSC कनिष्ठ सहायक भर्ती का जो टंकण तिथि या टंकण एग्ज़ाम होना था, मतलब टाइपिंग होनी थी, उसके लिए तिथियाँ घोषित हो गई हैं। 2016 और 2019 दोनों वाले का यूपी बोर्ड एग्ज़ाम के लिए जो भी कार्यक्रम है वो घोषित हो गया है। उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप को लेकर जिन छात्रों को नहीं आई उनके लिए एक राहत भरी खबर है। और SSC GD को लेकर पर कुछ न्यूज़ है, उन सभी न्यूज़ों को देखते हैं देर न करते हुए। ठीक है, तो सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं। ट्रांजैक्शन फेल होने से छात्रवृत्ति में वंचित छात्रों को भुगतान जल्द संभव। मतलब जिन छात्रों के स्टेटस में अगर आपका नहीं आया अभी तक स्कॉलरशिप, तो आप अपना स्टेटस चेक करिए, उसमें ये लिखा होगा कि ट्रांजैक्शन फेल। तो इसका मतलब है कि आपके खाते में पैसे डाले गए थे, किसी कारणवश आपके खाते में पैसा नहीं पहुंचा, चाहे वो खाता का मिसमैच कारण हो, या IFSC कोड गलत हो, या आपका आधार लिंक ना हो खाते में, या तो हो सकता है कि आपके अकाउंट में लिमिट हो, क्रेडिट लिमिट की 20,000 से ऊपर पैसा नहीं आ सकता, 30,000 से ऊपर नहीं आ सकता, और वो ज़्यादा डाल रहे थे तो नहीं पहुंचा। तो ये कोई भी ऐसे कारण जो थे, ऐसे बच्चे लगभग, अगर जनरल और SC की बात किया जाए तो 14,581 बच्चे हैं ऐसे। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, जनरल और SC, सामान्य SC की बात की जाए तो 14,581, और इसमें OBC को भी मिला लिया जाए तो ये संख्या लगभग 50,000 है। ठीक है, तो इन सभी को जल्द से जल्द सरकार समाज कल्याण निदेशालय पेमेंट करने की अनुमति सरकार से मांगी है। पेमेंट जल्दी ही हो जाएगा और इनको तुरंत राहत, ये अच्छी खबर है। तो आप लोग ऐसे जो छात्र परेशान हैं, जिनकी छात्रवृत्ति नहीं आई, उन तक ये मैसेज ज़रूर शेयर करें, जिससे उनको राहत मिले, वो परेशान ना हो। ठीक है, दूसरी जानकारी है कांस्टेबल GD भर्ती को लेकर। भर्ती प्रक्रिया के लिए SSC पूरी तरह से तैयार है। जैसे ही थोड़ा सा कोविड नियंत्रण हो रहा है और थोड़ा सा हो जाए तो तुरंत विज्ञापन जारी कर देगा। संभवतः आप मान के चलिए कि 15 जून के पहले पहले आपका विज्ञापन आ जाएगा। ठीक है, 50,000 भर्ती, जिसमें CISF, SSB, CRPF, ठीक है, और NIA बहुत सारे पद होते हैं। तो कुल 50,000 के आसपास भर्ती हैं, SSC GD के नाम से जानी जाती है। इसमें सभी बच्चे भर सकते हैं जो इंटर क्वालिफाई हैं, 18 से 23 साल के, 10वीं पास होना चाहिए, 18 से 23 के बीच उम्र होना चाहिए। और SSC की वेबसाइट में जाके आप इसे ऑनलाइन करेंगे तो जब भी अभी आवेदन आएंगे, मैं आपको इसकी प्रक्रिया के बारे में डिटेल से बताऊंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो जब भी बताऊं मैं आपको पास जानकारी पहुंच जाए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट जानकारी की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जानकारी जो है तो ये है, निकल के आई है ज़िले में हाई स्कूल के एक, ये प्रयागराज की, चूँकि जो वो है प्रयागराज का सेगमेंट है पेपर का, तो उसमें कहा गया है कि 1.10 लाख बच्चे हैं, मतलब 1,10,000 बच्चे हैं जो बिना परीक्षा के उत्तीर्ण होंगे। मतलब हाई स्कूल के जो बच्चे हैं उन्हें 100% प्रमोट कर दिया गया है। किसी भी प्रकार का अब कोई सस्पेंस नहीं है, आप ये मत समझिएगा। 17 मई से ये कवायद शुरू हुई थी और फाइनली 30 मई आते आते ये कंफर्म हो गया कि हाई स्कूल के बच्चे प्रमोट हो रहे हैं। ठीक है, तो हाई स्कूल के जो बच्चे हैं वो प्रमोट हो चुके हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं है। ठीक है, ये देखिए यहाँ दिया हुआ है, यूपी बोर्ड 10वीं की परीक्षा निरस्त, 12वीं की परीक्षा जुलाई के दूसरी सप्ताह में संभव। 1.5 घंटे की परीक्षा, प्रश्न पत्र में 10 में से 3 सवाल के ही जवाब देने होंगे। 10 में से 3 सवाल, देखिए कितना इजी होने वाला है। तो आप बिल्कुल पढ़ाई करिए कि पूरा 100 में 100 नंबर आप ला सकें। कक्षा 6 से 11वीं तक के सभी छात्र हो गए प्रमोट। ठीक है, 30% हुआ पाठ्यक्रम का कम। प्रदेश सरकार ने 2020 में ही 30% कम कर दिया था। माध्यमिक शिक्षा विभाग ने पिछले वर्ष लॉकडाउन में ही ऑनलाइन परीक्षा साथ दूरदर्शन, स्वयंप्रभा चैनल, ई-विद्या चैनल, वर्चुअल स्कूल तथा यूट्यूब पर बच्चों का पठन पाठन शुरू कराया था। ठीक है, तो 9वीं और 11वीं के आधार पर मूल्यांकन पर जो मिलेगी प्रोन्नति, उसी के आधार पर मिलेगी। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है। ये हाई स्कूल के बच्चे प्रमोट हो गए, 11वीं की 12वीं के बच्चों का
धीरे से एग्ज़ाम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। 1.5 घंटे का एग्ज़ाम होगी, बहुत आसानी से सब कुछ निपट जाएगा आई गेस। ठीक है, तो आप लोग तैयारी करिए जो इंटर वाले बच्चे हैं। नेक्स्ट जानकारी है कंप्यूटर ऑपरेटर व कनिष्ठ सहायक की टंकण परीक्षा कार्यक्रम घोषित। ये देखिए 2016 2 भर्तियाँ कनिष्ठ सहायक की लटकी हुई थी कंप्यूटर टंकण परीक्षा, एक 2016 वाली और एक 2019 वाली। तो 2016 में लगभग 1666 पद हैं, 1666 पदों पर भरना था दोनों को मिला के, मतलब 1400 को 1587 रिक्त पद हैं उसमें आपके 2019 में, और 79 रिक्त पद हैं 2016 में, क्योंकि 2016 जो थी वो बैकलॉग थी। तो 2016 वाली का 21 जून को टाइपिंग होना है, और 2019 वाली की जो टाइपिंग होना है वो कब होना है, 23 जून को। ठीक है, तो आई गेस आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मतलब अगर आप में से कोई जो UPSSC जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम निकाल चुके हैं, वो टाइपिंग के लिए बिल्कुल ज़ोर शोर से लग जाएं। 1 महीने के आपके पास 20 दिन का टाइम है, 15 से 20 दिन का, तो तेज़ी से टाइपिंग करना शुरू कर दें। इसमें किसी भी प्रकार की कोई लापरवाही न करें, आपकी टाइपिंग निकल जाएगी, आपका जॉब कन्फर्म हो जाएगा। ठीक है, तो टाइपिंग में तेज़ी से लग जाइए। हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग होती है, हिंदी की 25 और इंग्लिश की 30, चाहे कृतिदेव हो आपका, चाहे मंगल, कोई दिक्कत नहीं, किसी में भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर और लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय